الله الرحمن الرحيم الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى ما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين وقال النبي صلى الله عليه وسلم الدين النصيحة فقال عليه الصلاة والسلام الدين يسر أو كما قال عليه الصلاة والسلام بزرگان محترم اور عزیز نوجوان ساتھیوں میرا معمول ہے جمعہ سے پہلے میں اپنے شہر وانمباڑی میں بھی اور جہاں موقع ہوتا ہے وہاں پر دین کی باتیں سنا دیا کرتا ہوں عزیزم کفیل احمد سلمہ جو اس مسجد کے امام ہیں جو میرے شہر کے ہیں وانمباڑی کے یہ بیرون میں امام تھے وہاں سے بھی میرے سے رابطے میں رہتے تھے اور یہاں آنے کے بعد بھی ماشاءاللہ بے حد عمدہ شاندار قرآن پڑھتے ہیں اور میری آج ان سے پہلی ملاقات ہے سامنے اس سے پہلے میں نے ان کو دیکھا بھی نہیں غائبانہ طور پر میرا ان کا تعلق تھا لیکن قرآن کی نسبت پر میں ان سے محبت کرتا ہوں یہ قرآن بہت شاندار پڑھتے ہیں اور میں بھی بہت شاندار پڑھتا ہوں انشاءاللہ تو آپ سنیں گے اور یوٹیوب میں بھی ہے اور قرآن کا میں عاشق ہوں الحمدللہ میں میرے شیخ حضرت مفتی محمود حسن صاحب گنگوہی علیہ الرحمہ کے ساتھ 1993 میں ساؤتھ افریقہ میں جوہانسبرگ میں گیا تھا رمضان حضرت کے ساتھ میرا گزر رہا تھا تو قاری صدیق صاحب بانوی علیہ الرحمہ کو میں یہاں سے لے کر گیا تھا پہلے عشرے میں حضرت نے قرآن سنایا میں حضرت کی خدمت میں تھا میرے شیخ نے پابند بنایا جب تک حضرت قاری صدیق صاحب ہیں تم ان کی خدمت کرو اس کے بعد پھر میرے ساتھ آؤ تو میں حضرت کے معتکف میں رہتا تھا روزانہ تین بارے سنانا طے تھا عشرے میں حضرت کو وہاں جانے کے بعد دل کا دورہ پڑا تو پھر میرے شیخ نے فرمایا کہ تبدیلی کی گنجائش ہے دوسرے کو بدل دیں گے قاری صاحب نے فرمایا ان کے شاگرد تھے عاشق تھے وہ میرے شیخ کے وہ شاگرد تھے شاہ برار الحق صاحب حضرت مولانا یوسف صاحب حضرت مولانا انعام صاحب قاری امیر حسن صاحب مولانا سعید خان صاحب یہ سب میرے شیخ کے شاگرد تھے تو حضرت رحمت اللہ علیہ نے کہلوایا تو قاری صاحب نے فرمایا میرے استاذ محترم تو مستجاب الدعوات ہیں وہ دعا کر دیں میں ہی سناؤں گا تو حضرت نے سنایا اور بجائے تین پارے کے روزانہ پانچ پارے پڑھ کر چھ دن میں قرآن مکمل کر تو مجھے بھی غیرت آئی کہ یہ بڈھے میاں تو اتنا پڑھ رہے ہیں تجھ کو بھی پڑھنا چاہیے تو سترہویں رمضان کو یوم بدر میں ماشاءاللہ میں نے ساتھیوں سے کہا کہ میں قرآن آج رات میں پوری مکمل پڑھنا چاہتا ہوں کوئی اگر ساتھ دے سن لے تو اچھا ہے حافظ قرآن ہو تو مجھے لقمہ بھی دے سکتے تو چار حفاظ ساؤتھ افریقہ کے تیار ہو گئے اور یہ عبد الحفیظ عطر والا یہ ہے عطر والا جو محمد علی روڈ کی جامع مسجد میں جہاں کے امام بھی میرے شیخ کے خلیفہ تھے انتقال فرما گئے فرشتہ تھے وہ دلیپ کمار جو ہے وہ اصل میں یوسف ہے مسلمان ایکٹر جو تھا وہ پابندی سے حضرت کے پاس آ کر جمعہ پڑھتا تھا پیچھے بیٹھ کر تو اس کا جمعہ پڑھنا کوئی کمال نہیں ہے بہرحال لبا لب بہت بڑی تاریخی مسجد ہے وہ تو اس کے سامنے ایک دکان ہے یہ ہے عطر والا اور کل وہ میرے ساتھ تھا پرسوں بمبئی میں عبد الحفیظ ان کا نام ہے تو وہ بھی وہاں تھے تو انہوں نے کہا کہ میں بھی سنوں گا میں نے کہا تم حافظ نہیں ہو زیادہ نہیں سن سکتے حافظ قرآن ہو تو گاڑی ساتھ ساتھ میں چل سکتی ہے تو اس نے کہا ہم آئے ہیں رمضان قرآن کا مہینہ ہے ہم بھی سن لیں گے تو چار حفاظ اور ایک وہ غیر حافظ دونوں پانچ افراد نے میرا ساتھ دیا اور نیچے بیسمنٹ میں جا کر کنارے کونے میں ہم نے شروع کیا قرآن کا معجزہ ہے اللہ کی کتاب ہے کہ الحمدللہ رکعت باندھ کر سورہ فاتحہ کے بعد الف لام جو شروع ہوا تو تسلسل کے ساتھ بغیر کسی اٹک شک اور بھول کے سورہ ناس پہ جا کے ہماری گاڑی رکی الحمدللہ ایک رکعت میں پورا قرآن مکمل یہ ایک رکعت میں پھر دوسری رکعت میں میں نے کھڑے ہو کر حسب معمول جو ہمارے بزرگوں کا تعامل ہے پھر سے دوسرا قرآن شروع کر کے رکعت باندھی سات گھنٹے ہوئے جب میں نے رکوع کیا قیام کے بعد تو ایسی آواز آئی جیسے کوئی لکڑی ٹوٹ رہی ہے کمر میں سات گھنٹے لگاتا قرآن کا معجزہ ہے میرا کمال نہیں ہے
फिर मैंने देखा कि सैकड़ों अफराद बैठे हुए हैं, किसी को हिम्मत नहीं हुई, छठा आदमी ने रकात नहीं बांधा, ये नॉन स्टॉप गाड़ी चल रही है। तो फिर सब दुआ में शिरकत करके मैं फजर की नमाज़ पढ़ाने के लिए वहाँ फजर की नमाज़ मेरे ज़िम्मे में थी। शेख हुज़ैफ़ी ने उसका इफ्तिताह फरमाया था 29वीं शाबान को, रमज़ान उसी से शुरू हुआ। इतनी लंबी मस्जिद मदीन ज़करिया दारुलूम ज़करिया की जोहान्सबर्ग में, तो फजर की नमाज़ रोज़ाना मेरे ज़िम्मे था, मैंने नमाज़ पढ़ाई। बहुत नमाज में भी मुझ पर गिरिया था कि अल्लाह ने इतनी बड़ी नियामत दी, एक रकात में पूरा कुरान हो गया अल्हम्दुलिल्लाह। मैं बतौर तहदीस से नियामत इनके कुरान पर मुझे जहन इस तरफ चला गया। मेरा मौजू तो दूसरा है जो मुझे बयान करना है, तो इंशाल्लाह जो है मैं अपना बयान शुरू करने से पहले कुरान के इश्क पर, हर एक को कुरान का आशिक होना चाहिए। कैफा मतफ़ आपा वाली किरत नहीं करना चाहिए, तजवीद के साथ जम कर उमदा माशाल्लाह बेहतरीन खुद भी और इस भी। इनका कुरान सुनकर और जो है मुझे बेहद खुशी हुई, बहुत खुशी हुई। मुझे रश्क आया कि मेरे बस्ती का है आंगनबाड़ी का और इतना शानदार कुरान पढ़ रहा है माशाल्लाह। अल्लाह इनकी उम्र में सेहत में बरकत दे, नज़र बद से बचाए और जो है कुरान का आशिक बनाए, कुरान वाली ज़िंदगी इनको दे और कुरान का दाई बनाए अल्लाह ताला। तो मैं जो आयत करीमा आपके सामने पढ़ा हूँ और ये दो हदीसें पढ़ा हूँ, अल्लाह ताला कह रहा है कि पूरे पूरे दीन में दाखिल हो जाओ, उदखुलू फी सिल्म काफ़ा। दीन ये ऐलान होता है दावत के काम में भी, दावतुल हक जो हज़रत थानवी का निज़ाम है उसमें भी कि दीन की बातें होगी। तो दीन का लफ्ज़ जो कान में बचपन से पड़ रहा है, इसमें एक लतीफ़ा भी है। हमारे इलाके में हजाम आके गड़ा में बिठा कर मिट्टी के घड़ा में लाल कपड़ा बिछा डल कर खतना करता, तो उस वक्त में घर वाले बोलते दीन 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 बोलो बोलते, इनको भी सच करे सो हम ना भी सच करे सो, तो दीन दीन दिनों बोलते। अब समझ में आया वो दीन दीन काय को बोलते कर को, सब उस वक्त तो बोल डाले हमें भी, वो दर्द महसूस होना नहीं कर को, एक ट्रिक्स करते हैं बड़े लोग, वो काटे तक जल्दी ज़ोर ज़ोर से दीन बोलो कर को। और एक उसका मकसद क्या है कर तो आज से इन सुन्नत कर को मुकम्मल दीन में दाखिल हो गए, इसके वास्ते कर को दीन दीन कर बोलो कर बोलते। तो ये जो ऐलान में दीन होता है, दीन किसे कहते हैं, कुछ बातें मैं आज वजाहत के साथ बताता हूँ, अच्छी तरह से समझ लो। दीन किसे कहते हैं अगर मैं मजमे में पूछूँ तो लोग जवाब देंगे नमाज रोज़ा ज़कात और हज को। और हैवी हदीस में बुनियाद इस्लाम वाला खमसिन के अल्लाह ताला ने इस्लाम की बुनियाद पांच चीज़ों पर रखी, तौहीद नमाज रोज़ा ज़कात हज, ये पांच चीज़ों पर। लेकिन सिर्फ इन पांच चीज़ों का नाम दीन नहीं है। हमारा दीन कामिल और मुकम्मल है, हमारा दीन असहल है आसान है, हमारा दीन अहसन है खूबसूरत दीन है। अहसन असहल और अकमल, ये तीन लफ्ज़ याद रखो। तो कामिल दीन का मुतालबा है अल्लाह की तरफ से कि पूरे पूरे दीन में दाखिल हो जाओ। तो अब दीन किसे कहते हैं, दीन सिर्फ नमाज रोज़े का, नमाज रोज़े तो बुनियाद है लेकिन दीन इससे कामिल और मुकम्मल नहीं होता, और तीन शोबे बाद में हैं और एक शोबा पहले है। पहले शोबे को अकीदे का शोबा है और उसके बाद इबादत का शोबा है, नमाज रोज़ा ज़कात हज सब इसी में है। फिर उसके बाद मुआमलात का शोबा है, उसके बाद फिर अखलाकियात का शोबा है, फिर उसके बाद मुआशरत का शोबा है। पांच शोबे मिलकर ये पांच चैप्टर के पांच पेपर हैं और पांचों पेपर में अब वो सर्टिफाई होना ज़रूरी है। यहाँ बाजू की स्कूल है ना, तो स्कूल की मैं मिसाल दे रहा हूँ, विजडम स्कूल की। तो पांच पेपर में कामयाब हुए तो ही उन्हें पास कहलाएगा, चार में 80, 90, 75 ले लेकर और जो है एक में बिलो 35, 34 आए तो भी वारियर हो जाता, फिर वारियर को क्लियर करे तक वो पास नहीं हो सकता। समझ में आया? तो इसी तरह ये पांच पेपर है अल्लाह का, ये पांच पेपर भी ज़रूरी है और इसमें आकर फर्स्ट पेपर कंपलसरी है। एनी थ्री क्वेश्चंस कर को लिखते हैं ना, आंसर्स कर को सकते भी पांच में तीन कर बोलकर। मैं भी ज़रा अंग्रेज़ी पढ़ कर हूँ और अंग्रेज़ी में बयान भी करता हूँ, मौलवी ज़रा अंग्रेज़ी बोले तो लोगों को खुशी होती और जो है माशाल्लाह हज़रत और मौलवी अंग्रेज़ी प्रोनाउंसिएशन के साथ बोलता,
तो हमें तजवीद पढ़ को ही ना तो अंग्रेज़ी में भी तजवीद आ जाती। तो मैं साउथ अफ्रीका में मेरे शेख के साथ 6 महीने था, तो उस वक्त वहाँ थोड़ा सा, पहले से मैं मेट्रिक पढ़ा हुआ हूँ इंग्लिश मीडियम से, तो वहाँ बोलचाल की वजह से और ज़्यादा फ्लुएंसी आ गई। तो बहरहाल तो जो है ये फर्स्ट पेपर कंपलसरी है, बकिया पेपर में भी पूरा कंपलसरी है, यहाँ जो है यानी तीरी का किस्सा नहीं है, पांचों का पांच भी कंपलसरी है। उसमें फर्स्ट जो है वो 3-4 पेपर पहले पेपर पर डिपेंड है। अब देवबंद में 10,000 बच्चे दारुलूम में इम्तिहान लिखते हैं एंट्रेंस एग्ज़ाम में, अब उनको छाटना तो छाटने के लिए और जो है क्या करें हैं? अब नया तरीका शुरू करें दारुलूम देवबंद में लॉकडाउन के बाद छटाई के लिए। अब 10,000 में से 1,000 लेना है, तो अब जो है 9,000 को छाटने के लिए एक पेपर हर दर्जे में जो कंपलसरी अहम किताब है, हफ्तुम में मिशकात, शशुम में जलालेन और चारों में हिदाया, एक ख़ास मजबूत पेपर को लाजिम कर कर उसमें पास हुए तो अगला एग्ज़ाम में बैठने देते हो, यहाँ छटाई कर देते पूरों को फर्स्ट पेपर के बाद। तो वैसा फर्स्ट पेपर जो है इस्लाम में दीन में हमारे वो जो है दीन अकाइद का है। अब ये दीन किसे कहते हैं पहले ये समझना है, ये जो अल्फाज कानों में पढ़ पढ़ कर है अब तक समझे नहीं ना मैं इसे, दीन किसे बोलते हैं, पैगंबर रसूल और नबी का तो क्या, नबूवत का तो क्या, जो है किताबुल्लाह का क्या मकसद है, ये सब समझना ज़रूरी है हमें। तो मैं जो है अकबर शरीफ साहब दामद बरकातुम जैसे, मुफ्ती उमर शरीफ साहब जैसे धुआंधार बयान भी मैं करता हूँ अल्हम्दुलिल्लाह 3 घंटे सांस छोड़े बगैर हुए, लेकिन अब तरीका बदल लिया हूँ ज़रा, अब क्लास जैसा समझाता हूँ अच्छी तरह से, नहीं तो सर के ऊपर से जाता रहता ना, सो लखो कुर्सी में पाँव हला लखो और जो है वो तो इसके वास्ते फ़ायदा क्या है। और एक ज़रूरी दर्जे का बयान आखिरी अब बचा है, जमीयत का बयान इन्हों यहाँ कर ही फाजिल शाम को वहाँ बिलाल मस्जिद में रखे ही, वो एक ऑप्शन है, एक बड़े बुज़ुर्ग को हमें बुला रखा है बिलाल मस्जिद में उड़ीसा से, उस दिन एक 15-25-30 आदमी थे होता इतना बड़ा मस्जिद बना दल को, दीन की बात सुनने की अब दिलचस्पी नहीं है लोगों में, अब जो है वो कंपलसरी है जुम्मा का बयान है कि चब है सो जमीयत का बयान जमात का बयान सभी ऑप्शन ऐलान हो लो को छत्ता जरा जने जाते रहते उनको दीन की ज़रूरत नहीं जैसा हिस्से नहीं है, और जो है क्या कि इनको दावत का काम ज़रूरत नहीं है और जो है जमीयत ज़रूरत नहीं है जैसा, क्या उनको एक काम पड़ गया है, काम है और ऐलान भी हल्लू जरा ये आदमियाँ मनाते ना घिगाने का, वैसे सभी घिगाने की ज़रूरत नहीं है ऐलान में कि ज़रूरी ज़रूरत ना हो तो तशरीफ़ रखें, क्या है इतना क्या को हिगाल को दिन की बात बैठ को सुने तो तुम्हारा फ़ायदा नहीं, गए कह तो तुम्हारा नुकसान, हमारे ऊपर क्या एहसान है तुम्हें सुंदर ले तो बयान। तो इसलिए जो है दीन के लफ्ज़ को किसे कहते हैं मैं बताना चाहता हूँ, दीन कहते हैं सिर्फ नमाज रोज़े और ज़कात का नाम नहीं है, ये बुनियाद है अपनी जगह पर, इसको मैं कम नहीं कर रहा हूँ, लेकिन दीन कहते हैं हर ज़माने में जब से अल्लाह ने इंसान को पैदा किया, पहले इंसान आदम अलैहिस्सलाम को तब से लेकर पैदा करने वाले वही आलिमुल ग़ैबी वश्शहादा जो इल्म ग़ैब रखता है और खालिक़ कायनात है रब कायनात है क़ादिर है, उसी ने इस इंसान को पैदा कर कर तमाम मखलूक़ को इस इंसान के ताबे कर दिया और इंसान को हाकिम और तमाम मखलूक को महकूम बनाया और इंसान को अल्लाह ताला यजमान बनाया हमारी ज़बान में, और सारे मखलूक को हत्ता के ज़मीन आसमान हवा पानी फरिश्ते जिन्ना सब हमारे काम में, मकतब में पढ़ाते हैं ना इतने सब फरिश्ते हमारे कामों में लगे हैं, 4 फरिश्ते मशहूर हैं, एक फरिश्ता हमारे लिए वही लेकर आया, एक फरिश्ता हमारी जान निकालने पर मामूर है, एक फरिश्ता हमना रिजक हवा पानी पहुंचाने पर है, और एक फरिश्ता हमारे वास्ते क़यामत लाखों हमें जन्नत में, क़यामत आई तो क़यामत भी एक नेमत है, क़यामत नहीं आए तो हमें जन्नत में कैसे जाएंगे, तो ऐसा मौत भी एक नेमत है, इसीलिए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अल मौत जसरु यूसिलुल हबीब इला अल हबीब, कि मौत एक पुल है जिसके ज़रिए से आशिक माशूक से मिलता है, मौत नहीं आए थे 200 साल तो भी रह जाओ तुम्हें, लेकिन जब तक मौत नहीं आएंगी तब तक जो है अल्लाह से मुलाकात के लिए हमारा मौका नहीं होगा। तो इसलिए मैं बताना चाहता हूँ कि अल्लाह ने इन तमाम मखलूक को भी हमारे कामों के लिए लगाया और इंसान को अल्लाह हाकिम बनाया,
इंसान को अल्लाह ताला अशरफुल मखलूकात बनाया, फिर इस इंसान को जब अल्लाह इतना बड़ा मकाम और मर्तबा दे रहे हैं तो बेकार तो नहीं पैदा किया इस एक अजीम मकसद के लिए, काहे के लिए, अपनी अब्दियत के लिए, अपनी इताअत के लिए, अपनी मारिफत के लिए, और जो काम उसकी तरफ से बंदे पर डाला जा रहा है उस काम को पूरा करने के लिए। तो अब इसी पैदा करने वाले रब्बुल आलमीन ने इस इंसान को इतने अजीम मकसद के लिए इतने मकामात देकर जो पैदा किया, तो ये तरीक़े ज़िंदगी ऐसा अल्लाह ताला ने ख़ुद तय किया, प्रोसेस और फार्मूला बनाया जिसके मुताबिक ज़िंदगी गुजारने का उस इंसान को पाबंद बनाया और बता दिया कि चाहे नबी हो चाहे उम्मती हो, मेरे तय शुदा कामयाब तरीक़े ज़िंदगी फार्मूला और प्रोसेस के मुताबिक ज़िंदगी गुजारोगे तो दुनिया में भी कामयाब और आखिरत में भी कामयाब। इसी का नाम दीन है। ये जो अल्लाह ने इंसान की पैदाइश से लेकर मौत तक, मौत से लेकर हशर तक, हशर से लेकर जन्नत में जाने तक का जो निज़ाम बनाया है, निज़ामुल हयात जिसको कहते हैं, लाइफ स्टाइल जिसको कहते हैं, उसका नाम ज़िंदगी गुजारने का मेरे दोस्तों दीन कहलाता है। समझ में आया? दीन समझ में आ गया? किसे कहते हैं? हाँ, अब दीन के तो क्या कहते, इस तरह एक्सप्लेनेशन के साथ पूरी तफसील से बोलना, खाली नमाज रोज़ा नहीं बोलना। दीन वो तरीक़ा है जो अल्लाह ने इंसान के दुनिया और आखिरत की कामयाबी के लिए ख़ुद इंसान को पाबंद बनाकर, चाहे वो नबी हो या उम्मती हो, जो प्रोसेस और फार्मूला, जो तरीक़े ज़िंदगी, जो तरीक़े हयात जो तय किया है लाइफ स्टाइल, उसका नाम दीन है। तो अब इस अल्लाह ताला की आदत हुई कि अल्लाह ताला ने पहले इंसान आदम अलैहिस्सलाम को पैदा किया, फिर उनकी हज़ारों ज़ुर्रियत चली और उनकी उम्मत बनी, तो इस हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को भी पाबंद बनाया कि जो है आप भी इसी तरह से ज़िंदगी गुजारिए। फिर आदम अलैहिस्सलाम जो इंसानों में से हैं, फरिश्ता और जिन नहीं होता, नबी कोई नबी फरिश्तों में से और जिन्नात में से नहीं आया, इंसानों में से अल्लाह ने नबियों को मुंतखब किया। तो ये एक इंसान आदम अलैहिस्सलाम को मुंतखब किया। अब ये जो मुंतखब किया जा रहा है एक काम के लिए, वो शख्स को नबी, रसूल और पैगंबर बोलते हैं। जो अल्लाह मुंतखब करता है वो अल्लाह की तरफ से मुंतखब होता है, उसको चुना जाता है, और फिर उसके बाद उनको भी पाबंद बनाया जा रहा है कि मेरी तरफ से जो दीन है, जो तरीक़े ज़िंदगी है दोनों जहां की कामयाबी के लिए, उसके मुताबिक आप खुद ज़िंदगी गुजारिए और आप आइडियल और मॉडल बन करके उम्मत के सामने पेश होकर उम्मत को इस कामयाब तरीक़े की तरफ बुलाइए। तो ये बुलाने की जिम्मेदारी का नाम नबूवत है, और जिनको मुंतखब किया जा रहा है, मुंतखब किया जा रहा है, तो उनको जो है क्या कहते हैं, नबी, रसूल और पैगंबर कहते हैं। अब आगे अल्लाह ताला ने नबी, रसूल और पैगंबर की गाइड के लिए, उनकी रहबरी के लिए गाइड बुक उतारा, उसी का नाम किताबुल्लाह है। और किताबुल्लाह के उतारने में अल्लाह की आदत रही कि कभी फुल बुक दिया, कभी चंद वैल्यूम्स दिया। वैल्यूम्स को जो है सहीफा कहते हैं, जो है शरीयत की इस्तिलाह में, और फुल बुक को किताबुल्लाह कहते हैं। तो अल्लाह की आदत रही किताबुल्लाह के गाइड बुक के उतारने में, और ये भी आदत रही अल्लाह की कभी किसी नबी को फुल किताब देते और कभी किसी नबी को सहीफा देते और कभी किसी नबी पर किताब ही नहीं उतारते और कहते कि पीछे के नबी पर जो किताब उतारी गई है उसको आप कंटिन्यू करो। ये तरीक़ा अल्लाह के किताब उतारने में है। और फिर उसके बाद क्या हुआ, अल्लाह के नबियों के मुंतखब करने में ये आदत रही, कभी पूरी उम्मत के लिए एक ही नबी, जैसे आदम अलैहिस्सलाम पूरी उम्मत के लिए एक नबी, आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम पूरी उम्मत के लिए क़यामत तक एक ही नबी, लेकिन इस दरमियान में जो 1 लाख से कुछ हज़ार ज़्यादा, वो जो 24,000 करके बोलते ना हमारे जमात के साथी, वो क्या भी वैसा 24,000 नहीं है, वो 1 लाख से कुछ हज़ार ज़्यादा करके ऐसा बोलना। को ऐसा हदीस के किताब में भी बराबर करेक्ट इज इक्वल टू 1,25,000 करके ऐसा नहीं है, 1 लाख और कुछ हज़ार ज़्यादा करके बोलना। तो वो जो नबी बीच में आए, तब अल्लाह की आदत ये रही कि किसी वक्त में एक ही नबी पूरी उम्मत के लिए होता, किसी वक्त में इलाके के लिए अलग अलग नबी होते, और किसी वक्त में कबीले और ख़ानदान के अतबार से अलग अलग नबी होते, शुमाल के लिए अलग, जुनूब के लिए अलग, मशरिक़ के लिए अलग, मगरिब के लिए अलग,
हद्दा के बनी इसराइल के बारे में किताबों में लिखा है कि एक वक्त हज़ार से ज़्यादा नबी होते थे, हज़ार से ज़्यादा नबी होते थे। ये सिलसिला अब जब नबी को मंतखब करके किताब देकर गाइड बुक देकर उसका पाबंद बनाया कि इसके मुताबिक ज़िंदगी गुजार कर बुलाओ, जिम्मेदारी दी नबूवत की, तो नबियों ने अल्लाह की तरफ से दी गई उस नबूवत की जिम्मेदारी को पूरा करने के लिए जान लगा दी, बाजी लगा दी, अल्लाह का हुक्म है और एड़ी चोटी का जोर लगा दिया, हब्बा बराबर कोई कमी नहीं की। आज दुनिया में ऐसे लोग भी हैं जो नबियों की गलती निकालते हैं और कहते हैं नूह अलैहिस्सलाम को 900 साल की ज़िंदगी मिली, सिर्फ 80,000 आदमियों को ईमान पर ला सके। तौहीन है और कुफुर का अंदेशा है, सलब ईमान का अंदेशा है। कोई नबियों की इस्मत का भी एक पहले चैप्टर में अकीदे में है कि तमाम अंबिया मासूम हैं, उनसे कोई गलती नहीं हुई, उनकी गलती को ज़बान से बोलने का तुम्हें कोई हक नहीं है किसी नबी पर। यूसुफ अलैहिस्सलाम ज़लीका के इश्क में मुब्तला हो गए, पना है फला है, इस तरह बोलने वाले दुनिया में अभी भी मौजूद हैं। अल्लाह मेरी तुम्हारी और सारी उम्मत की हिफाजत फरमाए। तो नबियों ने जान की बाजी लगा दी अपनी ज़िम्मेदारी को पूरा करने में, और जब नबियों ने अपनी ज़िम्मेदारी का आगाज़ किया तो हर ज़माने में आदम अलैहिस्सलाम से लेकर हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक यही हुआ कि उम्मत दो हिस्सों में तकसीम हो गई। जैसे ही नबी ने नबूवत के ज़िम्मेदारी का आगाज़ किया और अल्लाह की कुदरत और तौहीद की तरफ दावत दी और ज़िंदगी को नमूना बनाकर सामने आए, तो उम्मत दो हिस्सों में, आदम अलैहिस्सलाम से लेकर हुजूर तक यही हुआ कि दो हिस्सों में उम्मत बढ़ गई। एक हिस्से में मानने वाले, एक हिस्से में इनकार करने वाले, सताने वाले, मुखालिफत करने वाले, और जो है ये दो हिस्सों में, और मानने वालों की तादाद हमेशा मुख्तसर रही और मुखालिफत करने वालों की तादाद हमेशा बहुत ज़्यादा रही, और मानने वालों ने मानने में जान की बाजी लगा दी और मुखालिफत करने वालों ने मुखालिफत करने में, हर ज़माने में नबियों की मुखालिफत करने में जान की बाजी लगा दी, हत्ता कि किसी नबी को आरे से चीरने की कोशिश की, किसी नबी को जहर दिया, किसी नबी पर जादू किया, किसी नबी पर गाली गलौज और ताने कसे और किसी नबी को फांसी देने की कोशिश की, हर तरह से जितनी सताने की शक्लें हैं सब करी। ये सिलसिला चलते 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 आदम अलैहिस्सलाम से लेकर मेरे और आपके आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पहले 550 साल पहले हज़रत ईसा अला नबीना वालेहिस्सलातु वस्सलाम का ज़माना आया, तो हज़रत ईसा इंसान हैं और हज़रत ईसा को अल्लाह ने नबी मुंतखब किया और उन पर किताब पूरी उतारी जिसका नाम इंजील है, और उनको पाबंद बनाया कि आप इंजील के मुताबिक जो मेरी तरफ से दीन है और प्रोसेस है, फार्मूला है, दुनिया और आखिरत की कामयाबी का तरीका है, उसके मुताबिक ज़िंदगी गुजारिए और कौम के सामने पेश होकर के सारी उम्मत को उस तरफ बुलाइए। तो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने भी माशाल्लाह अपनी ज़िम्मेदारी अदा करने में कोई कसर नहीं छोड़ी, और वही हुआ कि उम्मत दो हिस्सों में तकसीम हो गई। और जैसे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सोहबत में जिनको ईमान की दौलत हुई और ईमान पर वफात हुए उनको सहाबी कहते हैं, वैसे ईसा अलैहिस्सलाम के मानने वालों को हवारी कहते हैं। इज़ क़ाल अल हवारियून नहनु अंसारुल्लाह जो है कुरान कहता है, तो उस ज़माने में जो है हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की मुखालिफत की, जो पिछली उम्मत के अफराद चले आ रहे थे उन्होंने मुखालिफत करी, और मुखालिफत करने वाले ज़्यादा और मानने वाले कम, और मुखालिफत करने वालों ने मुखालिफत पर एड़ी चोटी का जोर लगा दिया, और जो है यहाँ तक कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को फांसी के तख्ते में चढ़ाकर ख़त्म करने की कोशिश की। वो जो चर्च में और जो है ये सलीब का जो निशान है ऐसे इस तरह का प्लस का नीचे से लकीर खींच कर, कभी कभी क्रिसमस डे में ऐसी तस्वीरें नज़र आती है, एक आदमी जुल्फों से ऐसा लटका हुआ है, वो उनकी ख्याली तसव्वुर है, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को उसमें चढ़ाकर फांसी दे करके ख़त्म कर देने का उनको जो है गुमान हो गया, लेकिन हकीकत में यह है कि जब वो आ रहे थे तो ईसा अलैहिस्सलाम की शबाहत के मुताबिक उन्हीं के साथियों में से एक को अल्लाह ने पैदा कर दिया, और अल्लाह ताला कादिर मुतलक हैं, और लम्हे भर में अल्लाह ताला ने हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को आसमान में उठा लिया। सारी दुनिया के इस वक्त इंसानों को, ख़ासतौर पर मोमिनीन मोमिनात को, ये हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के बारे में यकीदा रखना ज़रूरी है कि ईसा अलैहिस्सलाम को फांसी देकर ख़त्म नहीं किया गया और अल्लाह ने उनको लम्हे भर में आसमान में उठा लिया, और इस वक्त हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम आसमानी दुनिया में ज़िंदगी गुजार रहे हैं, और आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दो मरतबा उनसे मुलाकात करी। एक तो मेराज के सफ़र में जब हरम से बैतुल मक़दिस में आए तो सारे अम्बिया को नीचे उतारा गया,
और आदम अलैहिस्सलाम से लेकर हजरत ईसा तक के नबी वहां नमाज में रुकू में सीरत की मोतबर तरीन किताब में लिखा हुआ है, कोई सजदे में कोई रुकू में कोई कायदे में थे। फिर सब बंदी हुई और हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने अल्लाह की तरफ से कहा कि आप आगे बढ़िए और इमामत फरमाइए। उस दिन आका अलैहिस्सलाम के लिए इमाम उल अंबिया का शर्फ हासिल हुआ, जमीन में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अंबिया की इमामत की। फिर उसके बाद जब आसमान में गए तो मुख्तलिफ नबियों से इब्राहिम अलैहिस्सलाम, मूसा अलैहिस्सलाम और जो इदरीस अलैहिस्सलाम सबसे मुलाकात करी, तो हजरत ईसा से भी मुलाकात हुई दूसरी मुलाकात। तो ईसा अलैहिस्सलाम वहां मौजूद है, अकीदा रखना जरूरी है। क़यामत के करीब दमिश्क की जामे मस्जिद उमवी मस्जिद में जहां हम गए थे, सफेद मीनारे में जो है दो फरिश्तों के सहारे से फजर के वक्त में उतरेंगे और इमाम महदी अलैहिस्सलाम आ चुके होंगे। इमाम महदी अलैहिस्सलाम उनको आगे बढ़ाना चाहेंगे, लेकिन वो कहेंगे कि इस वक्त मैं उम्मती बनकर आया हूँ, नबी बनकर नहीं। और मेरी ये दुआ थी, मेरे मुझ पर जो किताब उतारी गई इंजील, उसमें आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मकामात मैंने इतने पढ़े, इतने जो है मुझ पर आयतें उतारी गई, मैंने तमन्ना की कि ऐ काश मैं उस नबी जो मेरे बाद आने वाले मोहम्मद और अहमद जिनका नाम है नाम के साथ इंट्रोड्यूस उस किताब में इंजील में आया। तो आज भी तमाम इंजील को मुकम्मल तहरीफ और मुनहरिफ करने के बावजूद भी वो हिस्से ऐसे ही बाकी हैं जहां आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तस्करा है। आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तस्करे को कोई क़यामत तक नहीं, दुनिया जब तक बाकी है तब तक नहीं, दुनिया के बाद भी कभी आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में कोई अदना दर्जे की कमी नहीं आ सकता। अल्लाह ताला ने ऐलान कर दिया वो रफ़अना लका ज़िक्रक, कोई बरादर वतन या दोख्तर वतन अगर बकवास कर दे तो हमको कोई परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। हमारा नौजवान उछल कूद कर जो खुद यहूद और नसारा के तरीके पर ज़िंदगी गुजार रहा है, कान में कंबल, गले में चैन और हाथ में कड़ा और जो है सर पर हेयर पिन और टी शर्ट सेक्स जुमले के साथ पहन कर फिरता है और नबी के लिए जोश दिखाना चाहता है, तो पहले तो तुम आका के तरीके पर ज़िंदगी गुजारो। मेरे नौजवान बच्चों, मैं नौजवानों का पीर हूँ, मैं बूढ़ों को जो है बैत नहीं करता। कल भी ने मैंने 5 नौजवानों को बैत किया बिस्मिल्लाह नगर में। बूढ़ों को मैं पीर भाइयों के पास, मेरे मौलाना अनीस साहब के पास भेज देता हूँ कि आप बूढ़ों के पीर बन जाइए और मैं तो जो है जवानों का पीर। जवान इस वक्त मेरे टारगेट हैं। जवानों को बातिल ने टारगेट बनाया है, दो कपड़ों में ला के छोड़ दिया, फटे हुए पैजामे पैंट में और जो ऊपर टी शर्ट में ला के छोड़ दिया। अल्लाह हिफाजत फरमाए। ये नौजवान जवानी का हिस्सा, इंसान का बचपना, जवानी, बुढ़ापा, इंसान के तीन मरहले में जो दरमियान का मरहला है जवानी का, वो जवानी दीवानी नहीं है। इन बच्चों को कल मैंने समझाया कि जवानी अमानत है और वो जवान जिसने अपनी जवानी की हिफाजत की गुनाहों से, अपनी जवानी को सुन्नत के मुताबिक गुजारा, अपनी जवानी को आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जवानी से मिलाया, अपनी जवानी को पाकीज़ा रखा, वो 7 तबका जो मैदान महशर की सख्तियों में जिस सख्ती से पनाह मांग कर हिसाब किताब से पहले अम्मा जान आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा कहती हैं आका ने फरमाया वो इतना सख्त तरीन दिन होगा कि बंदा इंसान तकाजा करेगा अल्लाह से, ऐ अल्लाह हिसाब किताब के बाद हिसाब किताब को तो छोड़िए, मुझे अभी से जहन्नम में डाल दीजिए। उस सख्त तरीन दिन के अंदर 7 तबके को अर्श के साय में जगह दिया जाएगा। उसमें से एक हमारे नौजवान बच्चे भी हैं। अल्लाह हमारे नौजवान बच्चियों की हिफाजत फरमाए, हमारे नौजवान बच्चियों की हिफाजत फरमाए। और नौजवान इतना टारगेट पे आ गया है बातिल का कि अब बिल्कुल बॉर्डर पे है। इधर से शेक हैंड करके गैर मुस्लिम नौजवान उधर मुस्लिम लड़की को बुलाता है और उधर से जो है गैर मुस्लिम लड़की मुसलमान लड़के को बुलाता है। हर इलाके में, हर मोहल्ले में ये वाकया शुरू हो गए हैं। इसलिए नौजवानों, ये बातिल और यहूद और नसारा का तरीका छोड़ो। अगर फैन बनना है तो आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फैन बनो। तो मैं कह रहा था कि हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के बारे में अकीदा रखना जरूरी है। ईसा अलैहिस्सलाम उतरेंगे और उम्मती की हैसियत से उतरेंगे और फिर शाम से हिजरत करके मदीने मुनव्वरा जाएंगे और 40 साल उनकी जिंदगी होगी और निकाह करेंगे, उनकी औलाद होगी और शरीयत मोहम्मदी के मुताबिक जिंदगी पूरी होगी और फितरी मौत आएगी और आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और शेखैन के बाजू में रज़ी अल्लाह ताला अन्हुमा जगह जो रखी गई है मजान के घर में, वहां उनको दफनाया जाएगा। यकीदा रखना जरूरी है। तो यहां तक ये सिलसिला आया। तो हजरत
عیسیٰ علیہ السلام کے ماننے والے مختصر ایک ایک کر کے ایمان پر ان کی زندگیاں پوری ہو گئی, اب بچ گئے مخالفت کرنے والے. تو یہ 550 سال کا عرصہ جو ہے, 535 سال کا عرصہ یہ انسان نبی کی تعلیمات چھوڑ کر, نبی کی مخالفت کر کے, شریعت کی مخالفت کر کے, اور جو ہے غلط طریقے پر, خدا کی بغاوت پر جب اتر گیا تو یہ انسان اتنا گرا اتنا گرا اتنا گرا, اس کو دور جاہلیت کہتے ہیں. کہ اسی کے بارے میں آپ بیانوں میں سنتے رہتے ہیں کہ یہ انسان باپ اپنے جنے ہوئے بچی کو لے جا کر کدال سے پھاوڑے سے گڑا کھود کے ڈھکیل کر ابو جان پکارتے ہوئے خون کے فواروں کے ساتھ میں اسے دفنا کراتا تھا. اور اللہ تعالیٰ نے دید عبرت کے لیے ابھی تک وہ سلسلہ باقی رکھا ہے. باب عمرہ سے باہر نکلیے, جہاں سات کو بستان ہے تو ایک کمپاؤنڈ نظر آئے گا. کئی مرتبہ حکومت سعودیہ نے اس کو ختم کر کے بلڈنگ بنانے کی کوشش کی, لیکن ابھی بھی کھدال مارتے ہیں اور مشینیں چلتی ہیں جے سی بی وغیرہ, تو بچیوں کی آوازیں آتی ہیں اور خون, کچے خون کے فوارے دکھتے ہیں. اللہ نے اسے دید عبرت کے لیے باقی رکھا ہے. تو یہ انسان اتنا گرا یہاں تک کہ آقا صلی اللہ علیہ وسلم دنیا میں تشریف لاتے ہیں, جن کو آقا صلی اللہ علیہ وسلم سیرت کی معتبر ترین کتاب جس کا میں مطالعہ کر رہا ہوں, نشر الطیب فی ذکر النبی الحبیب صلی اللہ علیہ وسلم, حضرت تھانوی نے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم سے وہ کتاب لکھی تھی, اور میں 8ویں دفعہ روزانہ رات بھی میں نے پڑھا ہے, ہر دن میں پڑھتا ہوں سفر میں اظہر میں. اس میں لکھا ہے کہ آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا نور حضرت آدم سے 50,000 سال پہلے اللہ تعالیٰ نے پیدا کر دیا, پھر حضرت آدم علیہ السلام کی توبہ اسی وسیلے کی وجہ سے قبول ہوئی, اور وہ نور انبیاء کے پیشانیوں میں چمکتا ہوا یہاں تک کہ قریش خاندان میں قبیلہ بنو حاشم کے خواجہ عبد المطلب جو بیت اللہ کے متولی تھے, جن کی صداقت, جن کی عفت, جن کی عدالت, جن کی امانت پر پورے عرب متفق تھے, ان کے پیشانی میں چمک رہا تھا. حضرت خواجہ عبد المطلب آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے دادا فرماتے ہیں کہ جب کبھی بارش رک جاتی یا کوئی وبائی بیماری آتی تو میری جوانی کا زمانہ تھا, میرے پیشانی پر میرے پوتے کا نور چمک رہا تھا, اور جو ہے مجھے لے جا کر وہاں بیت اللہ کے چوکٹ پر کھڑا کر دے اور اللہ سے کہہ دے کہ اللہ اس نوجوان کے پیشانی میں جو نور چمک رہا ہے اس کے برکت اور وسیلے سے بارش دے دے اور بیماریاں ہٹا دے. تو ہٹ جاتی تھی اور بارش آ جاتی تھی. اور کہتے ہیں حضرت خواجہ عبد المطلب, میرے بیٹے حمزہ, میرے بیٹے جعفر تیار, میرے بیٹے ابو طالب اور میرے بیٹے عبداللہ کے پیشانی میں, جو ہے عبداللہ جن کا نام تھا حضور کے ابا جان, ان کے پیشانی میں نور منتقل ہو گیا. اور پھر اس کے بعد جو ہے ان کی شادی حضرت خواجہ عبد المطلب نے مدینہ منورہ کے بازو قریے میں حضرت امینہ سے کیا جو پاکیزہ خاندان کہلاتا تھا. حضور کے لیے اللہ تعالیٰ نے انبیاء میں ان کے نور کو منتقل کیا, جن کے بارے میں عقیدہ رکھنا ضروری ہے کہ کبھی نبی سے کوئی غلطی نہیں ہوئی. پاکیزہ تسلسل کے ساتھ یہ سلسلہ آگے بڑھ کر امی جان اور ابو جان کے بعد 2 مہینے حمل میں ہیں آقا صلی اللہ علیہ وسلم اپنی اما جان حضرت امینہ کے پیٹ میں, تو ابو جان کا انتقال ہوا. پہلی دفعہ حضرت جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یتیم ہوتے ہیں, اور اما جان حضرت جو ہے امینہ کہتی ہیں جب میرا بچہ پیٹ میں تھا تو مجھے اور عورتوں کی طرح سے قے اور مچھلی کچھ کیفیات نہیں ہوتی تھی, میرا بچہ جب پیٹ میں تھا تو مجھے کوئی گھبراہٹ نہیں, بہت اطمینان تھا, میرا بچہ جب پیٹ میں تھا تو ایک مخلوق آتی تھی جو آنکھوں سے اوجل تھی, فرشتے تھے اللہ کی طرف سے, اور ان کے آنے سے مجھے کوئی وحشت نہیں ہوتی تھی, اور زیادہ خوشی ہوتی تھی. میرا بچہ جب جو ہے میں پیٹ میں آیا تو میرا کمرہ جو ہے خوشبو سے معطر ہو جاتا رہتا تھا, اور میرا بچہ جب پیٹ میں تھا تو مجھے بتایا گیا کہ تم اپنے بچے کا نام محمد اور احمد رکھو گی, میرا بچہ جب پیٹ میں تھا تو مجھے بتایا گیا کہ عرب کے دستور کے مطابق جب دایا آئے گی لے جانے کے لیے, دودھ پلانے کے لیے, اس کا جو ہے پورا انٹروڈکشن اور فیملی پورا ڈیٹیلز بتا دیا گیا کہ تمہارے بچے کی دایا طائف سے آگے قبیلہ بنو سعد میں رہنے والی حلیمہ سعدیہ ہوگی. یہ ساری چیزیں حمل کے درمیان میں اللہ بتا دیا. اور فرماتی حضرت آمینہ کے کئی مرتبہ ریفلیکشن روشنیاں آئی اور مجھے اس میں عجائبات نظر آئے, اور فرماتی ہے کہ میرا بچہ جب پیدا ہوا تو ہتھیلی زمین پر ٹیک کر پیچھے کا حصہ اوپر اٹھا کر سجدے کی حالت میں ماتا ٹیک کر پیدا ہوا. میرا بچہ جب پیدا ہوا تو میں نے کبھی اسے پیدائش سے لے کر اور جو ہے کبھی بھی میں نے اس کی حیا کی جگہوں کو نہیں آنکھوں سے دیکھا, ایک قسم کا پردہ رہتا تھا. اور میرا بچہ جب بولو براز کرنے کا وقت آتا
तो मेरे समेरे मुझे कोई ऐसी बेकरारी की कैफियत हो जाती कि मैं वहां से ओझल हो जाती और मेरा बच्चा बोलो बरात से पेशाब पकाने से पारिग होकर जमीन फट करके उसे निगल लेती थी। मेरा बच्चा जब पैदा हुआ तो मैंने देखा कि उसके पेशानी में वो नूर चमक रहा है जो उसके अब्बा तक पहुंचा था। मेरा बच्चा जब पैदा हुआ तो मैंने दोनों कंधों के दरमियान में मेहर नबूवत देखा। मेरा बच्चा जब पैदा हुआ तो मैंने एक रोशनी देखी जिसमें कैसर और किसरा जो सुपर पावर ताकत थे उनके महल के कंगूरे टूटते हुए देखे, तो मुझे यकीन हो गया कि मेरा बच्चा हक है, हक आ गया, बातिल खत्म। और मेरा बच्चा जब पैदा हुआ तो रोशनी आई तो मैंने देखा फारिस के अंदर 1000 साल से जिस आग की पूजा की जा रही थी वो आग को बुझते हुए मैंने देखा। मेरे हाल मेरा बच्चा जब पैदा हुआ तो मुझे पैदाइश पर आम खवातीन की तरह से जो ताफुन और बदबू और राज टपकता है गंदगी का, उस तरह कुछ नहीं हुआ। ऐसी खुश्की भी नहीं हुई कि निकलने से तकलीफ हुई और ऐसी गंदगी और ताफुन भी नहीं। जब मेरा बच्चा पैदा हुआ तो अब तक जो रोजाना की खुशबू थी उससे कई गुना बढ़कर के जो है खुशबू से मेरा कमरा मुअत्तर हो गया। मैं समझ गई कि मेरा बच्चा कोई आम बच्चा नहीं है, बहुत इनकलाबी बच्चा है। और उसके बाद जो है हस्ब दस्तूर दायों का काफिला जब आ रहा है तो 8वें दिन जो है दाया हलीमा भी आ रही है अपने काफिले के साथ। मेरा वक्त पूरा हो रहा है, जुमे के वक्त ऐसे ही बंदिश का वक्त होता है। अब आका का बचपना, दूसरी दफा यतीम, तीसरी दफा यतीम, चौथी दफा यतीम, और ख्वाजा अब्दुल मुतल्लिब हजरत आमीना दुनिया से जा रही हैं, ख्वाजा अब्दुल मुतल्लिब जा रहे हैं, और उसके बाद अबू तालिब के हवाले हो रहे हैं, और जवानी का जमाना आ रहा है। जवानी में उनकी जवानी की इफ्फत और सदाकत का शोहरा हो रहा है, और चचा जान जो गार्डियन थे वो एक्सपोर्टर इम्पोर्ट की उनको ट्रेनिंग दे रहे हैं, और जो है शाम के यहाँ का माल शाम में ले जाकर बेचते थे, शाम का माल यहाँ जाकर बेचते थे। अपने भतीजे को जो अब्बा जान ने हवाला किया था अब्दुल्ला भाई के बेटे को, उसको ट्रेनिंग दी। फिर ख्वाहिश आई कि मेरा बच्चा ओन बिजनेस कर ले, तो हजरत खदीजतुल कुबरा जो अरब ही की कुरैश की पाकीजा खातून थी जो उमुल मोमिनीन बनने वाली है, उनके शोहर का इंतकाल हुआ तो उन्होंने रिक्वेस्ट लेटर दिया कि आप जानते हैं जो है अबू तालिब, आप मेरे खानदान से, मेरे बारे में आपको पूरी तहकीक है, मेरे शोहर का इंतकाल हो गया है, तो मैं मुझे मालूम हुआ कि जो है मुझे उस जमाने में अरब औरतें आपस में शिरकत के साथ मुजारबत पार्टनरशिप में जो है ये करती थी, तिजारत करती थी, तो हजरत खदीजा भी अपने शोहर के साथ तिजारत में शरीक थी। और जो है तो उन्होंने कहा कि मुझे अब जो है बिजनेस पार्टनर चाहिए, मोहम्मद को जो है मुझे बिजनेस पार्टनर बना दीजिए। तो पार्टनरशिप डीड तैयार कर ये जो आज के फिकह फिका का उसूल है मुजारबत में, स्लीपिंग पार्टनर और जो है वर्किंग पार्टनर अगर हो तो 50-50 प्रॉफिट में जो है तकसीम की जाएगी। ये उस वक्त में ख्वाजा अबू तालिब ने मुजारबत की डीड तैयार करके आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उनके साथ पार्टनर बनाया और लेकर गए। इधर से एक माहिर जो है गुलाम दिया हजरत खदीजा ने, और इधर से चचा ने एक मुहाफिज सिक्योरिटी दिया कि मेरा भतीजा पहली दफा अकेले जा रहा है। 10 गुना नफा के साथ वापस लौट रहे हैं और नबुवत का वक्त करीब आ रहा है, तो बरकत के थाने अल्लाह ताला ने खोल दिए। और इधर हजरत खदीजा ने दूसरा रिक्वेस्ट लेटर भेज दिया कि इनको लाइफ पार्टनर भी बना दीजिए, अब तक बिजनेस पार्टनर थे। तो हजरत खदीजा, हजरत अबू तालिब को उम्र हो रही थी तो उनकी भी ये ख्वाहिश थी कि मेरे बच्चे का निकाह हो जाए, इज़्दिवाजी जिंदगी मैरिज लाइफ को मैं भी देखने लगूं। तो बैठ कर अपने भाइयों को जाफर को हमजा को बिठा कर अजय मशवरा करके खुतबे निकाह पढ़कर ईजाब कबूल के साथ आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इज़्दिवाजी जिंदगी का आगाज हो रहा है। और अरब के दस्तूर के मुताबिक लड़की की उम्र ज्यादा और जो है लड़के की उम्र कम कोई आयब नहीं। हजरत जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र शरीफ उस वक्त 25 साल और अम्मा जान की उम्र 40 साल, और निकाह के बाद इज़्दिवाजी जिंदगी का आगाज हो गया मैरिज लाइफ का। हजरत खदीजा कसम खाकर कहती हैं कि मेरे ही लिए मेरे शोहर मोहम्मद को अल्लाह ताला ने पैदा किया, अदना दर्जे की कोई तकलीफ मुझसे नहीं हुई, और मुझे यकीन आया कि मोहम्मद की पैदाइश अल्लाह ने मेरे लिए की और मेरी पैदाइश मोहम्मद के लिए की। हजरत अम्मा जान खदीजा से आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इतनी मोहब्बत थी कि आपके हयात में आपने कोई दूसरी शादी नहीं की, 11 बीवियां आपके वफात के बाद ही 10 बीवियां, और उनके हयात में आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं मुझे अदना दर्जे की तकलीफ मेरी ज़ौजा उम्मुल मोमिनीन हजरत खदीजा से नहीं पहुंची। यहां तक कि नबुव्वत का करीब वक्त आ रहा है, आका की उम्र 40 होने जा रही है, तो खलवत मुराकबात और इंकिता अनिल खल्क और ताल्लुक मअल्ला की कैफियत बढ़ रही है। तो आका के बारे में सीरत की किताबों में, बुखारी में, मुस्लिम में लिखा है
कि सामान ज्यादा रहा लेकर कई कई दिन का गारे हीरा में जाकर, जब मैं जवान था आज से 30 साल पहले, मैं भी गारे हीरा में ऊपर चढ़ा था, और जो ईरानी और इराकी ख्वातीन बूढ़ी बूढ़ी चढ़कर जाती हैं हुजूर के इश्क के अंदर, कोई सीढ़ी नहीं कुछ नहीं, अब तो बंद कर दिया गया है। अच्छा हुआ कि अल्लाह ताला ने हमको उसी वक्त ऊपर पहुंचाया, तो बड़े खतरनाक डेंजरस दर्जे में वो गारे हीरा है, और इधर से तो ऐसे चढ़ाओ है, उधर से सीधी ऐसे पत्थर है, और वहां से दरीचा है बैतुल्लाह की ज्यारत का। तो आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहां बैठकर आज जो है अल्लाह ताला के घर की ज्यारत करके अपने बातिनी कैफियत को बढ़ा रहे थे, यहां तक कि अचानक एक दिन आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए भी वो वक्त आया जो आदम अलैहि सलाम से लेकर ईसा अलैहि सलातो व सलाम तक आया, और वही लेकर आए इक़रा बिस्मि रब्बिकल लज़ी खलक खलकल इंसान मिन अलक। तो मेरे दोस्तों वही शुरू हुई, आका घर आए, जमीलूनी कंबल उड़ाओ कहा, और दूसरे दिन फिर हुक्म हो रहा है दूसरी वही में अपने खानदान वालों को बुलाइए, वानवीर अशीरतकल अक़रबी, आका आए सहने काबा में, या माशर अल क़ुरूर या माशर अल क़ुरैश قولوا لا اله الا الله تفلحوا। यहां से नबुवत की जिम्मेदारी का आगाज किया। 23 साल तक ये किताब उतरती रही, 13 साल मक्के मुकरमा में मक्की जिंदगी, और 10 साल मदनी जिंदगी, और इतना सताया वही हुआ मुखालिफत करने वालों ने, मानने वालों में जवान में हजरत अबू बकर पहले, बच्चों में हजरत अली पहले, और औरतों में उम्मुल मोमिनीन हजरत खदीजा पहली, और मानने वाले कम और सताने वाले अबू जहल, अबू लहब, अबू सुफियान और उतबा इब्न रबिया, और जो इतना सताया फरमाते हैं आदम अलैहिस्सलाम से लेकर ईसा अलैहिस्सलाम तक जितने लोग जितने सताए गए, वो जितने अंबिया, वो सारा का सारा अकेले में सताया गया। मुझे फांसी देने की कोशिश की, मुझे मुझ पर ऊंट की होजरी डालकर सज्दे की हालत में दो तरफ से खींच कर खत्म करने की कोशिश की गई, और मुझे जहर दिया गया, मुझ पर जादू किया गया, मुझे फांसी की कोशिश की गई, मुझे गाड़ियों के बुछाड़ से जो है नवाजा गया, यहां तक के कत्ल का प्लान बनाया, तो वही रात में हिजरत की आयत उतर गई। सारे कबीले वालों ने मिलकर के हम दियत देकर काम चुका लेंगे, और जो है मोहम्मद जब निकलेंगे तो कत्ल कर देंगे नऊज़ु बिल्लाह। और अल्लाह ताला ने अपनी कुदरत कामिला से अपने नबी की हिफाजत की, वो जअलना मिन बैनि अयदीहिम सद्दन व मिन क़ल्बिहिम, उन्हीं के दरमियान में से गुजर गए। हजरत अली जिन कुफार मक्का की अमानतें जो थी उनके हवाले करके के सुबह को हवाले कर देना, आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सीधे हजरत अबू बकर के घर पर। और ये आशिक जो हर खतीब जुमे में कहता है अफजलुल बशर इबादल अंबिया بالتحقيق ابو بكر الصديق رضي الله تعالى عنه। तो मेरे दोस्तों सामान लेकर, गुलाम लेकर, ऊंटनी लेकर जाते हैं, यहां तक कि गारे हिरा का वाकया, गारे सौर का वाकया पेश आता है, कबूतर के अंडे देने का, मकड़ी के जाला बुनने का, और वहां तक दुश्मन के पहुंचने का, और अल्लाह की हिफाजत का, जिस अल्लाह ने बालमू में 10वें पारे में कहा इज हुमा फिल गार यकूल لصاحبه لا تحزن। वही वाला नुस्खा आज दुनिया भर के मोमिनीन और मोमिनात के लिए है। हम कितने भी कहे गुजरे हैं, गुनहगार हैं, लेकिन अगर हमारा ताल्लुक अल्लाह और उसके रसूल से हो जाए तो हमारे सामने कोई टिक नहीं सकता, इसलिए कि हमारे साथ तो अल्लाह है, हम तो अल्लाह को मानने वाले हैं। मेरे शेख कहते थे अल्लाह हम गंदे हैं, तेरे बंदे हैं और तेरे हबीब के उम्मती हैं, उनकी निस्बत की लाज रखकर हमें माफ कर दीजिए, हमारे अहवाल को दुरुस्त कर दीजिए, मेरे शेख दुआ में कहते थे। इसलिए आज भी नौजवानों खासतौर पर मायूसी में बच जाओ, मीडिया का जोर लगा करके आपको मायूसी और खौफ और हरास में ले जाना चाहते हैं। एक सा सिविल कोड लाया जा रहा है, फला किया जा रहा है। मैं जमीयत उलमा का सूबाई सदर हूं तो हालात से मैं वाकिफ हूं, लेकिन मेरे दोस्तों इस वक्त का सबसे अहम नबी की जिंदगी से यही है कि हम मायूसी को करीब नहीं आने देंगे, मायूसी हमारी शरीयत में कुफुर है, हम बिजनेसमैन बनेंगे। हर नौजवान बिजनेस जॉब तो सेकेंड स्टेज है, नौकरी तो नौकरी है, कोई ना कोई हलाल रोजी इख्तियार करो और कोई खाली मत रहो, उलमा से अपना ताल्लुक मजबूत करो। तो मेरे दोस्तों आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो 23 साल में किताब उतार कर दीन लाया गया, वो दीन का नाम ही दीन इस्लाम है, जो 5 शोबों पर है, अकाइद, इबादात, मुआमलात, अखलाकियात और मुआशरत। इसकी तफसील बाद में, ये पूरा दीन कहलाता है, इसी का इस आयत करीमा में मुतालबा है। लिहाजा करुणा में अल्लाह ताला ने दिखा दिया कि तुम लोगों ने दीन के 5
शोबे में से एक शोबे को पकड़ लिया है और दीन उसी को समझ रहे हैं और तुम्हारे मामलात इंतहाई गड़बड़, तुम्हारे अखलाक इंतहाई गड़बड़, अकीदों की कमजोरी और हजारों अफराद शकील के पीछे और महदवी के पीछे और जो है फयाज के पीछे, फलां के पीछे। फयाज एक शख्स है और यहाँ भी फयाज साहब है ना माशाल्लाह अल्लाह ताला, वो तो बहुत साहिब खिदमत हैं। बाद में आप लोग फयाज का नाम बोल रहे कर को मालूम नहीं, सो लोग समझ जन जाते। फयाज एक नालायक मलऊन मर्दूद है और जो उसने भी जो है महदी अलैहिस्सलाम और ईसा होने का दावा किया है। एक फितना है हैदराबाद में, फयाजी फितना, और जो है अब एक नया आया है गोहर शाही का फितना। ये फितनों का जमाना है। इस वक्त सबसे बड़ा मसला न कोठी का है न बंगले का है। नौजवान खासतौर पर अपना ईमान बचा लो, ईमान ही दुनिया और आखिरत में दीन ही हमको कामयाबी देगी। ईमान का सौदा हजार मरतबा हमारी जान चली जाए। अल्लामा इकबाल ने उस वक्त तराने में कहा, उस शेर पर मुझे यकीन है कि अल्लामा इकबाल की अल्लाह ताला मगफरत कर देंगे। और वो शेर जो है 26 जनवरी में जो अभी आने वाला है उसको खूब दोहराना चाहिए। और जो है 15 अगस्त में वो शेर गायब कर दिया गया है। तौहीद की अमानत सीनों में है हमारे, तौहीद की अमानत सीनों में है हमारे, आसा नहीं मिटाना नामो निशा हमारा। नौजवानों सर उठा कर जियो और अपने आप को उलमा से जोड़ो और अपने आप को अल्लाह वालों से जोड़ो। अपनी जवानी की हिफाजत करो, नशे से और जो है मोबाइल के फितने से अपने आप को बचाओ। ये जवानी अमानत है। अल्लाह के नबी ने फरमाया, 5 चीजों से पहले गनीमत जान लो। इस जवानी के बारे में सवाल करेगा अल्लाह ताला कि मैंने तुमको जवानी दी थी जिसमें तुम्हारी एक ताकत थी, जोर था, तुमने उसको कैसे इस्तेमाल किया। इसलिए नौजवानों ये दीन ही अब चलेगा और कोई दीन नहीं चलेगा क़यामत तक। अल्लाह के नबी तमाम मखलूक के लिए नबी बनाए गए, इसलिए बयान तो हमने बहुत सुन लिया। अब जरा अपनी जिंदगी को प्रैक्टिकल पर लाओ। एक मेडिकल स्टूडेंट 4 साल थियरी पढ़कर जब तक आखिरी साल में प्रैक्टिकल नहीं करता उसकी डिग्री और मंजूर नहीं की जाएगी। इसलिए असल तो प्रैक्टिकल है। सुनना सुनाना तो बहुत हो गया। करुणा में अल्लाह ने बता दिया कि तुम्हारी नमाजों की हमें जरूरत नहीं है। मस्जिद में ताले तुमको कर्रा हो गया अपनी नमाजों का और अपने रोजे का, और तुम्हारे मदरसों की हमें कोई जरूरत नहीं है, तुम्हारे दावत के काम की हमें कोई जरूरत नहीं है, और तुम हरम में आने की कोई जरूरत नहीं है, हरम में ताला। और अब फिर से आवाज आ रही कि करुणा दोबारा आने वाला है। एक करुणा आकर इस तरह हिला कर चला गया, एक सर्दी और नजरे की बीमारी अल्लाह ताला की तरफ से। तो मेरे दोस्तों सबक लो, अल्लाह ताला बड़े समझ हैं, अल्लाह समझ। करुणा में अल्लाह ने अपनी समदियत वाली शान का मुजाहरा किया कि मैं किसी का मोहताज नहीं हूं तुम्हारी इबादत का। और समद कहते हैं बुखारी शरीफ में हदीस है कि समद वो जाते आली है जिसके सामने ये उसकी शान है कि सारे मुसलमान नौजुबिल्ला ईमान छोड़कर मुर्तद हो जाए तो अल्लाह के शान में हब्बा बराबर कमी नहीं होती, और सारे इंसान इस्लाम में दाखिल हो जाए तो अल्लाह के शान में कोई इजाफा नहीं होता। अल्लाह ने बता दिया ये सिर्फ एक शोबे वाला दीन की करक्शन करो, नमाज रोजे अल्लाह के नबी के तरीके पर करो और अकीदे की जानकारी पैदा करो। अकीदे की जानकारी न होने की वजह से आज हमारे नौजवान, दावत के नौजवान तमाम फितनों में जा रहे हैं। बच नहीं सकते अगर अकीदे की पुख्तगी नहीं है, और अकीदा पुख्तगी होगा और मामलात की सफाई होगी और अखलाक सुधरेंगे और माशरत के हकूक की जानकारी के बाद अल्लाह के खौफ से अपने हकूक को बंदूर के अदा करने की कोशिश करेंगे। वो कब होगा, बात अपनी पूरी कर रहा हूं, टॉपिक पूरा करना है मुझे। तो 10 जो है 3 काम आपको करना है। कितने काम करना है? 3 काम करना है। एक तो तालीम से अपने आप को जोड़ो, तालीम में इल्मे दीन भी और इल्मे असरी भी। कोई बच्चा हमारा 8th में 10th में डिस्पोज नहीं होना चाहिए। मौलाना अली मियां ने फरमाया कि रक्षा चलाने वाला भी गैर मुस्लिमों में अब अपने बच्चे को अपने बाद रक्षा चलाने के लिए तरीका नहीं देना चाहता, वो भी जो है रक्षा चलाकर पसीना टपका कर अपने बच्चे को पढ़ाना चाहता है। मुसलमानों में अभी तक तालीमी बेदारी नहीं है। इस मुल्क का रोशन मुस्तकबिल तमाम हालात के बावजूद अगर हमने इल्मे दीन और इल्मे जो है असरी तालीम में हम आगे बढ़ गए। तमाम शोबे जात को हमें अफराद चाहिए। सदर मोहतरम हजरत मौलाना सैयद अरशद मदनी अमीरुल हिंद दामत बरकातुहुम फरमाते हैं, हजरत ने स्कॉलरशिप का ऐलान किया है पूरे मुल्क के लिए। क्या हौसला है उनका कि जो बच्चा हायर एजुकेशन में जाना चाहता है जमीयत उलमा उसकी कफालत करेगी। तो मेरे दोस्तों इस वक्त हमें यूनिवर्सिटियां चाहिए, हमें कॉलेजेस चाहिए, हमको IIT चाहिए, ITI चाहिए, हमको जो है IPS चाहिए, IAS चाहिए, हमको कलेक्टर चाहिए, हमको जज चाहिए, हमको ट्रांसपोर्ट में अफराद चाहिए, हमको रेलवे में अफराद चाहिए। इसलिए मेरे दोस्तों हमारा मुस्तकबिल इन्हीं चीजों के साथ जुड़ा हुआ है। और बुनियादी दीनी तालीम, 100 बच्चे अगर मकतब में आ गए तो मत खुश हो जाओ,
आओ। 600 बच्चे मोहल्ले के जब तक नहीं आएंगे तब तक हमारी कामयाबी नहीं है। बच्चों को मकतब से जोड़ो। और ये कुरान सिर्फ मकतब के छोटे बच्चों के लिए नहीं है बल्कि बूढ़े लोगों के लिए है, मर्दों के लिए है, औरतों के लिए है। कुरान से जोड़ो, अल्लाह के नबी के हदीस से जोड़ो और अकायद की तालीम हासिल करो। तो इल्म दीन तीन ता, ये जो है शॉर्ट वर्ड कोड वर्ड है, याद रखो अलिफ बा ता। मेरे शेख की तहरीक थी, मिशन थी, हजरत मुफ्ती महमूद हसन साहब गंगोई अलैहि रहमा अल्लाहु अकबर 80,000 फतावा उन्होंने लिखे। मेरे शेख को आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुनिया भर से सलाम भेजते थे। और जो शेख हुज़ैफ़ी जब आए उस मस्जिद के इफ्तिताह के लिए पेशानी पर बोसा देकर फरमाया अलैका सलाम मिन जानिब रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़ुरतु रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इज़ा साफ़रतु लैलन, मैं जब रात सफर करके यहाँ के लिए आ रहा था तो आका को मैंने देखा और जो आका ने आपको सलाम भेजा है। तो हजरत मुफ्ती साहब फरमाते थे इस वक्त का और इसके बाद के संगीन तरीन का हल हालात का हल ये है कि उम्मत तालीम से जुड़ जाए, दीनी तालीम, दुनियावी तालीम। और उसके बाद जो दूसरी ता है तबलीग की ता, तबलीग में खाली है 4 महीने 5 महीने और अंदरून बैरून नहीं। ये मौलाना इलिया साहब को अल्लाह ताला ने इल्हा किया और हमारी सनत दावत और तबलीग में हजरत मौलाना इलिया साहब के वास्ते से आका था, आका ने उनको भेजा था। हमारी सनत तहरीक आज़ादी की हजरत मदनी के वास्ते से आका तक, आका ने उनको भेजा था। और हमारी सनत इल्म की आका हजरत नानोतवी से लेकर आका तक, हजरत नानोतवी को आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि दारुल कायम करो। और हमारी सनत खानका में हजरत गंगोई के वास्ते से आका तक, आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत गंगोई से फरमाया था अल्लाह के बंदों को तौबा कराकर अल्लाह से मिलाने का काम करो। तो मेरे दोस्तों चारों शोबों में आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सरपरस्ती। और आज भी है आका रोजे अकदस से जो है क्या कहते हैं वो निगरानी कर रहे हैं, सरपरस्ती कर रहे हैं। और हज के मौके पर सारी दुनिया की तमाम शोबों की कारगुजारी आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तकवीनी तौर पर सुनते हैं और हिदायत जारी होती है। इसलिए मेरे दोस्तों दूसरी ता है दावत और तबलीग की ता, ये दावत और तबलीग ऑप्शन नहीं है, कुछ अफराद की जागीर नहीं है, ये तो हर उम्मत के फर्द का जिम्मेदार जिम्मा है, फरीदा है, सबके लिए फर्ज आयन है, कोई सुन्नत वाजिब नहीं है। तबलीगी काम जो है दावत का काम। और फिर अपनों में दावत और इस वक्त जो नफरत और तासुब बढ़ रहा है, हमारे हजरत फरमाते हैं मौलाना अरशद साहब कि नफरत का जवाब हम प्यार से देंगे। परसों गए थे पुजारी के पास जो हिंदुस्तान का सबसे बड़ा पुजारी है हरिद्वार में, और उसको भी यही कहकर आए मुल्क चलाने के लिए प्यार और मोहब्बत चाहिए, प्यार और मोहब्बत के बगैर मुल्क नहीं चल सकता। मेरे दोस्तों गैरों के सामने कैरेक्टर का कैरेक्टर के जरिए से, और जो है हम कंबाइंड फैमिली के दर्जे में यहाँ रहते हैं, तो लिहाजा हमको वास्ता पड़ता है बिजनेस में और जो है मोहल्ले में हर जगह पर अपने मामलात की सफाई और अखलाक के जरिए से, अमली किरदार और अखलाक के जरिए से गैरों में दावत का काम। दूसरा काम दावत और तबलीग की ता, जो करने का काम है, क्रिटिसाइज तबसरे सब छोड़ दो। और तीसरा काम है मेरे दोस्तों के तज़किया और सोहबत, अहलुल्लाह की सोहबत, ये ज़रूरी है। हम अपने आप को खाली ना रखें, नफ्स शैतान हमारे पीछे है, किसी अल्लाह वाले के साथ में अपने आप अपना जुड़ जाएं, कोई हर्ज नहीं है, छोड़ो और सब होता रहेगा। इंसान ही पानी है तो कपड़ा भी पानी है। तो मेरे दोस्तों अब जो है इसकी वजह से खलल होता है ना, मुझे दरमियान में हजरत को मैंने हमारे सदर मोहतरम को टोपी टेढ़ी हो जाती है और टेढ़ी टोपी पर उनका इतना रोब है, सीधी कर दें टोपी तो तख्ता उलट जाएगा। तो इसलिए जो है वो कब की तो सीधी करेंगे मालूम नहीं। तो मैंने एक मरतबा जरा सा टोपी को हाथ लगाया तो हजरत ने ऐसा झटका मारा मासूम साहब के मदरसे में, हटो यार तुम, मैं जो है इस तरह हजरत ऐसे ही डांटते हैं। परसों किसी ने नकल करी, हम तो उनके खादिम हैं, नौकर हैं, शागिर्द हैं, तो ये हमारे लिए सादत की बात है। तो तीसरी ता है तज़किया और सोहबत की, अहलुल्लाह से जुड़ो। यही आज के मेरे बयान का पैगाम है। ये बातें जो मैंने कही और जो है इसको अपनी ज़िंदगी में लाओ। दीन किसे कहते हैं, पैगंबर नबी किसे कहते हैं, किताबुल्लाह की क्या तरतीब रही, और जो है फिर उसके बाद ये सिलसिला आका तक पहुँचा। और आका का दीन 5 शोबों पर कामिल मुकम्मल दीन कहलाता है। और 5 शोबों का मुहासबा करो, उसके लिए 3 ता से जुड़ जाओ। अल्लाह ताला तौफीक अता फरमाए। 2:55 ये घड़ी ज़रा बढ़ तो रखते हैं हल्लू इमाम साहब को कंट्रोल करने के वास्ते, ये इधर की घड़ी खतीब साहब को कंट्रोल के लिए, वो सब मुझे मालूम है ना, पूरा भी 10 मिनट ज़्यादा रखते हैं तो मैं भी उसी हिसाब से चलता हूँ। और तुम लोग लेट आए आखिर में, इसलिए गाड़ी लेट चली तो लेट पहुँचेगी इंशाल्लाह। तो इसलिए अब जो है सुन्नत पढ़ लो इंशाल्लाह, उसके बाद खुतबा होगा।